नमस्कार छात्रों, आज द्वितीय भाषा हिंदी पाठ 2 गाने वाली चिड़िया, इस पाठ को हम जानेंगे। गाने वाली चिड़िया है नहीं। इस पाठ में हम देखते हैं ये चिड़िया जो है होती है इस पाठ में। तो यहाँ पर इस पाठ में एक राजा का एक महल होता है। राजा के पास एक सुंदर महल होती है। ये महल या उस प्रदेश में बहुत ही जो है सुंदर यानी महल होती है, जिसे देखने के लिए, इस महल को देखने के लिए है ना जी, दूर दूर से यात्री लोग आते हैं। यात्री लोग जो है इस महल को देखने के लिए आते थे और राजा इस महल को देखकर बहुत गर्व महसूस करता था। राजा इस महल को देखकर अपने महल पर बहुत गर्व महसूस करता था। तो ऐसा है ना जी, जो यात्री इस महल को देखने के लिए आते थे, वे लोग क्या करते थे, देखिए उस महल के पास एक यात्रा वर्णन का एक किताब लिखा गया था। ठीक है, नहीं विजिटर बुक कहेंगे हम, या यात्रा वर्णन का जो इसमें एक किताब रखी हुई रहती थी, जिसमें ये यात्री लोग जो अपने जो है अनुभव लिखते थे, है ना जी। वो जिस तरह वो महल उनके नज़र में कैसी होती थी, जो हर यात्री जो भी आता था वो क्या करता था, इस महल के वर्णन जो है लिखता था। आपका जो है महल बहुत सुंदर है, आपका महल अद्वितीय है, आपका जो महल इस इलाके में और कहीं ऐसा महल नहीं है। ऐसा जो है यात्री लोग, हर व्यक्ति जो है, आने वाला व्यक्ति जो इस बुक में लिखता था, इस किताब में लिखते थे। लेकिन तो क्या हुआ, लेकिन हर दिन राजा क्या करता था, ये जो है यात्रा वर्णन पढ़ते थे, यात्रा वर्णन किताब निकाल कर पढ़ते थे। तो क्या हुआ, देखिए, तो उस यात्रा वर्णन में उस महल के बारे में लिख कर भी एक ऐसी चीज जो है चिड़िया के बारे में लिखा था, जो इन्हीं के राजा के इलाके में रहने वाले जंगल में वो हुआ करती थी, है ना। इस चिड़िया वो जो है मधुर स्वर में गाती थी। ये चिड़िया की खूबी क्या थी, विशेषता क्या थी, इस चिड़िया के मधुर स्वर में गाने वाली उस संगीत के बारे में इस किताब में लिखा था। राजा को जिस दिन ये जो है किताब पढ़ते समय इस चिड़िया का वर्णन पढ़ते हुए, है ना जी, बहुत आश्चर्यचकित हुआ। अरे यार, मैं इस राज्य में इतने दिन से रहता हूँ, लेकिन हमारे यह जंगल में इस तरह का सुंदर मधुर स्वर में गाने वाली चिड़िया के बारे में मुझे पता ही नहीं था। राजा जो क्या कहने लगा, तुरंत उसने क्या किया, आदेश दिया। किसको, देखिए, अपने दरबार में जैसे सेवकों को आवाज लगाई, सबको बुलाया, सैनिकों को बुलाया। क्या आप गाने वाली चिड़िया के बारे में आपको जानकारी है? तो जो है दरबारी लोग, वो लोग भी है ना कहने लगे, हमें ऐसे गाने वाली चिड़िया के बारे में पता नहीं है। लेकिन राजा ने आदेश दिया, जाओ उस गाने वाली चिड़िया को मेरे सामने ले आओ। तो सभी सेवकों ने और सैनिकों ने इसे ढूंढने के लिए चारों ओर जाते हैं, ढूंढते हैं, है ना जी, ढूंढते गली मोहल्ले में, है ना, जंगल में, उधर इधर जाते, खेतों में, जहाँ लोग रहते हैं ना जी, वहाँ जाकर एक के पास पूछने लगते हैं चिड़िया के बारे में। आखिरी में एक ऐसी लड़की के पास पहुँचते हैं, जो लड़की जो इस गाने वाली चिड़िया के बारे में जानती थी। इस सेवकों ने इस लड़की से पूछा, क्या आप गाने वाली चिड़िया के बारे में जानती हो? हाँ, मैं जानती हूँ। तो इस लड़की से द्वारा पता चलता है, और तब सेवकों ने उनसे अनुरोध किया, हाँ जी, उस लड़की से अनुरोध किया, माँ, हाँ, तो उस गाने वाली चिड़िया को हमारे राजा, है ना जी, हाँ, और जो है उसकी गाना सुनना चाहता है, उसे अपने राजा के पास ले आओ, है ना। तो तुरंत जो है वो लड़की जो है उस चिड़िया को आवाज करके बुलाती है, मेरी प्यारी चिड़िया, हमारे राजा आपके संगीत सुनना चाहते हैं। तो तुरंत जो है
उस लड़की की बात मानकर, है ना जी, वो जो है चिड़िया राजा के पास जाने के लिए तैयार हो जाती है ना जी। ये जो है कैसे अनुभव करती है लड़की भी, जो है इस गाने की जो है गाने वाली चिड़िया का जो है उस पर भी अद्भुत असर हुआ था। जब जिस जने यानी कहती थी कि भाई, और उस लड़की ने अपने अनुभव में कहती है, मैं दिन भर थक कर जो है खेत से, है ना, शाम को मैं घर जा लौटते समय ये प्यारी चिड़िया जो है मीठी मीठी मधुर स्वर में वो गाना सुनाकर मेरी थकान दूर करती थी। सोना जी, इस तरह ये लड़की भी इस प्यारे जो है चिड़िया की जो सुंदर यानी स्वर मधुर संगीत का जो है अनुभव उसने किया था। तो अगले दिन दरबार लगा हुआ था, सारे लोग जो है इकट्ठे हुए थे और जो है चिड़िया उस दरबार में प्रवेश करने लगी। और जो राजा बहुत दिन से जो है ना, उस गाने की जो है गाना सुनना चाहता, चिड़िया की गाना, तो बहुत ही तत्पर था, है ना। तो गाना सुनकर राजा जो है मुग्ध हो गया और उनके आंखों से पानी आ गए, है ना, भाव विभोर हो जाते हैं, बहुत खुश हो जाते हैं, है ना। प्यारी चिड़िया, आप मेरे महल को छोड़कर नहीं जाओ, आपको जो चाहे मैं देने के लिए तैयार हूँ, है ना जी। राजा आदेश दिया और उसके लिए सोने की पिंजरा बनाया और क्या किया, सोने की पिंजरा, और जो चाहे इसे जो चाहे सारी चीजें देने के लिए, है ना, आदेश दिया। ठीक है ना। यहाँ तक जो है ना चिड़िया, है ना जी, राजा के आंखों में भी, है ना जी, वो खुशी की आंखें जो देखे थे उसे देखकर ही वो महल में रहने के लिए पसंद करती हैं। तो यहाँ तक ये कहानी हुई है। तो आगे आने वाली कक्षा में हम क्या होगी, राजा जो है, राजा पर एकाएक जो चिड़िया चले जाती है कुछ दिन के लिए, तो राजा पर किस तरह असर होता है, क्या होता है, आने वाली कक्षा में हम जानेंगे। ठीक है ना बेटा, आज के लिए इतना काफ़ी है। धन्यवाद।